Hello guys, I hope you all are good. Today we are back with another recipe. So today we are gonna make besan ka sheera. So let's get start. So here are these ingredients. Very less ingredients we need like badam, besan, sugar and desi ghee. Okay. So let's get start. First of all we have to add desi ghee in the pan and heat up very well. After that we add besan, then saute it till it get brown in color. So you have to look at the flame also, very low flame. Then saute it, stir very well. So इसको तब तक हमने स्टिर करते रहना है जब तक इसका कलर गोल्डन ब्राउन और रेडिश ब्राउन ना हो जाए. इसको अच्छे से हिलाते रहना है. इसको फुल फ्लेम पर नहीं छोड़ना, हमेशा लो फ्लेम रखनी है. और जब तक ये कंसिस्टेंसी में ना आ जाए कि जब हम इसको अच्छे से हिलाएं कि वो नीचे देसी घी जो है वो हमें शो होना शुरू हो जाए, तब तक हमने इसको भूनना है. और जब हम इसको भूनते हैं इसका जो अरोमा निकलता है ना, ऑसम. ये विंटर्स के लिए बेस्ट है क्योंकि सर्दी खांसी सबको ही है और बेसन की तासीर थोड़ी गर्म होती है, इसलिए इसको विंटर्स में लेते हैं. साइड बाय साइड हमने अपना पानी भी गर्म किया हुआ था. अब हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे और साथ ही साथ इसको लम्प फ्री करते जाएंगे. इसको अच्छे से स्पून की हेल्प से, जो आपका सर्विस स्पून होता है उससे मैश करना है ताकि इसमें कोई लम्प्स ना पड़े. अगर लम्प्स पड़ जाएंगे तो फिर वो फ्लेवर नहीं निकल के आता. फिर हमने इसमें थोड़ी शुगर ऐड की है. ये आपके ऊपर है कि आपने कितना मीठा खाना है कि नहीं. हम कम खाते हैं तो इसलिए हमने बेसन से थोड़ी कम शुगर ली है. इसको अच्छे से हिलाते जाना है जब तक इसके सारे लम्प्स ना निकल जाए. अभी आप देख रहे हो कि इसमें लम्प्स बने हुए हैं. इसको अच्छे से प्रेस करना है स्पून से ताकि ये लम्प फ्री हो जाए. इसमें लगते हैं हार्डली 5-6 मिनट्स क्योंकि इसको कंटिन्यू हिलाते रहना है. अगर हमने ऐसे छोड़ दिया तो ये एकदम थिक फॉर्म में आ जाएगा, लेकिन हमें थिक फॉर्म नहीं चाहिए. हमें इसकी एकदम कंसिस्टेंसी, रनिंग कंसिस्टेंसी चाहिए. बस इसको ऐसे हिलाते रहो. अब इसका कलर भी चेंज हो रहा है क्योंकि अब देसी घी अपना सॉरी जो शीरा बना रहे हैं उसने अपना घी छोड़ दिया है, जो हमने देसी घी स्टार्टिंग में ऐड किया था. कुछ लोग इसमें हल्दी ऐड करते हैं कलर अच्छा लाने के लिए, बट हम कुछ नहीं ऐड कर रहे. हमने एक ट्रेडिशनल वे में इसको बनाना है. ठीक है. कुछ लोग पानी की बजाय दूध करते हैं, बट हमने दूध भी नहीं ऐड किया क्योंकि हमने सर्दी खांसी से रिलीफ के लिए बना रहे हैं. अगर हमें सर्दी और खांसी है तो तब दूध नहीं लेते हैं. फिर हम इसमें बादाम ऐड करेंगे. आपके पास जो भी नट्स हैं आप डाल सकते हो, बादाम, काजू, वट एवर यू वॉन्ट टू नीड यू कैन ऐड, बट हम सिर्फ बादाम ही डाल रहे हैं. अब देखो ये प्रॉपर कुक हो चुका है क्योंकि अब इसमें कोई लम्प्स नहीं है, कुछ नहीं है. अब हम इसमें थोड़ा और वाटर डाल लेंगे क्योंकि हमें शीरे की फॉर्म चाहिए, नॉट इन हलवा फॉर्म. हम थोड़ा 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 करके इसमें पानी डालते जाएंगे. बस ये ध्यान रखना कि पानी गर्म होना चाहिए. बस इसको मेन काम है इसको हिलाने का. अच्छे से हिलाते जाओ ताकि इसमें लम्प्स ना पड़े. साइड बाय साइड देख रहे हो आप कि हमारा पानी भी गर्म हो रहा है. ठंडा पानी तो इसमें ऐड नहीं करना. अगर आपने दूध भी डालना है तो दूध भी गर्म होना चाहिए. फिर से पानी ऐड किया करेंगे.
बस अब इसकी कंसिस्टेंसी बन रही है जो हमें चाहिए। रनी कंसिस्टेंसी देखनी है हमने, ना तो ये बहुत ज़्यादा वाटरी होना चाहिए और ना ही ये हलवे की फॉर्म में होना चाहिए। कुछ लोग इसमें हल्दी डालते हैं, उससे कलर काफ़ी अच्छा निकल के आता है, बट जो प्योर बेसन का फ्लेवर है ना, वो ज़्यादा बेटर है। और जब हम इसको खाते हैं ना फर्स्ट टाइम में ही, यू आर लाइक वाओ। जो विंटर्स में क्रेविंग्स होती है ना, उसके लिए तो ये बेस्ट है। क्योंकि हमेशा क्रेव्स में क्या होता है कि हमें कुछ मीठा खाना है विंटर्स में। अब देखो, अब हमें जो कंसिस्टेंसी चाहिए थी वो हमारी बन गई है। बस हमें ऐसे चाहिए, और फिर हमने इसको ऐसे बाउल में सर्व किया और गर्मा गर्म खाओ और अपनी फैमिली को भी खिलाओ। ऑसम।